أعوذ من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على خاتم النبي ناظرین کرام السلام علیکم میں شاہد مسرور حاضر خدمت ہوں اور ARYQTV سے آپ کی خدمت میں پیش کی جا رہا ہے خواجہ غریب نواز ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے آج کا یہ پروگرام آج کی یہ ٹیلی تھون زندگی کو ہم دو حصوں میں تقسیم کرتے ہیں ایک وہ کام جو ہم اپنی ضرورت کے لیے اور معاشرے کے رنگ میں رنگنے کے بعد کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ ہماری بہت ساری ایسی ضروریات کہ جو ریلیٹڈ ہوتی ہیں ہماری سوسائٹی سے ہم ان کی تکمیل کر رہے ہوتے ہیں اور دوسرا جو ہماری زندگی کا ایک پہلو ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے معاملات کو بھی اللہ تعالیٰ کی رضا اور دین اسلام کی تعلیمات کے مطابق گزارنے کے لیے اپنی سوسائٹی میں اپنا وہ رول پلے کرتے ہیں کہ جو ہماری شناخت یہ بنا دیتا ہے کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے دین کی سربلندی کے لیے یا دینی احکامات کے مطابق اپنا کردار ادا کر رہے ہیں تو سوسائٹی میں ہماری شناخت یہ بن جاتی ہے اب یہ فیصلہ کرنا ضروری نہیں ہے کہ ہم کس رول میں زیادہ بہتر سوسائٹی میں لگ رہے ہوتے ہیں اپنے آپ کو محسوس کر رہے ہوتے ہیں یا سوسائٹی ہمیں زیادہ اہمیت دے رہی ہوتی ہے میں نے یہاں دانستہ ریسپیکٹ کا لفظ استعمال نہیں کیا اب سوسائٹی میں رہتے ہوئے ہم بعض اوقات تو ان پہلوؤں کے مطابق اپنی زندگی گزارنے لگتے ہیں کہ جو سوسائٹی کی ڈیمانڈز ہوتی ہیں لیکن سوسائٹی کی جو اصل ڈیمانڈز ہیں ان کا اگر ہم جائزہ لیں تو ہمارے معاشرے میں صرف وہ لوگ نہیں ہیں کہ جو سوسائٹیز میں فیصلے کرنے والے لوگ ہیں جو روایتوں کی تشکیل کرنے والے لوگ ہیں یا جو روایتوں کو جنم دینے والے لوگ ہیں ہماری سوسائٹی میں وہ لوگ کہ جن کے پاس پاور نہیں ہے اگر ہم ان پر نظر ڈالیں ان کو اہمیت دیں ان کے لیے سوسائٹی میں کام کریں تو پھر ہمارا رول کچھ اور ہی ہو جاتا ہے میں جو اپنی گفتگو کے آغاز سے آپ سے عرض کرنا چاہ رہا ہوں میں سمجھتا ہوں کہ آپ اس نقطے تک ضرور پہنچے ہوں گے کہ ہمارے یہاں سوسائٹی کو رن کرنے میں جو صاحب اقتدار سے مطلب حکمران نہیں ہے طاقت رکھنے والے لوگ ہیں نا اثر رسوخ رکھنے والے لوگ ہیں تو یہ لوگ عام طور پہ سوسائٹی کا موڈ مزاج بناتے ہیں اور سوسائٹی کے بارے میں فیصلے کرتے ہیں لیکن سوسائٹی میں یعنی معاشرے میں ہمارے ایک بڑی تعداد ان لوگوں کی ہوتی ہے کہ جو یہ پاور نہیں رکھتے جن کے پاس یعنی ڈیسیجن پاور کی بات کر رہا ہوں جن کے پاس فیصلے کرنے کی قوت نہیں ہے اگر ہم اس بڑی تعداد کو بھی اپنے معاشرے کا فعال حصہ بنانے کے لیے کردار ادا کریں ہم ان کے مسائل پر توجہ دیں تو پھر ہم شاید اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کی طرف جائیں دیکھیں جن کے پاس ہے ہم ان کی محفل میں بیٹھ کے واہ واہ کریں تو اس سے کہیں بہتر ہے کہ جن کو ضرورت ہے ہماری ہمارے ایفرٹس کی ہماری طاقت کی ہمارے عمل کی ہم ان لوگوں کی طرف کیوں نہ جائیں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بھی تو اپنے کمزور بندوں کی مدد کرنے والوں کو ہی پسند کرتا ہے نا اور اللہ تعالیٰ کا ساتھ بھی انہی لوگوں کو میسر ہوتا ہے زیادہ سب کو ہوتا ہے لیکن ان کو زیادہ میسر ہوتا ہے جو کسی بھی معاشرے کسی بھی خطے کے کمزور لوگ ہوتے ہیں ان لوگوں کی دعاؤں میں بڑی طاقت ہوتی ہے اور ان لوگوں کے الفاظ میں بڑی سچائی ہوتی ہے یاد رکھیے گا یہ تو تصنع بناوٹ ان لوگوں میں پیدا ہو جاتا ہے کہ جن کے پاس بہت کچھ ہوتا ہے پھر وہ یہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ ان کا حق ہے پھر ان کے انداز تبدیل ہوتے ہیں جن کو ہم کہتے ہیں نا کہ دولت آئی تو انداز بدل گئے یہ تصنع اور بناوٹ ہے جو لوگوں میں پیدا ہو جاتا ہے تو زندگی کی حقیقتوں کی طرف جانا ہے اور حقیقتیں جو ہیں اس وقت وہ بہت زیادہ خوشگوار نہیں ہیں ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ دنیا بھر میں اس وقت ایسے لوگ بہت بڑی تعداد میں ہیں کہ جو مہنگائی کی وجہ سے معاشی حالات کی بدحالی کی وجہ سے اس وقت دو وقت کی جس کو ہم روٹی کہتے ہیں اس سے بھی محروم ہیں ایسا ہمارے گرد و پیش میں بھی موجود لوگوں میں ایسا ہے ایسا جو ہے یعنی وہی بات آ جاتی کہ ہماری معاشرے میں ہماری سوسائٹی میں ایسے بے شمار لوگ ہیں ہمیں فیصلہ کرنے میں تھوڑا ٹائم
ज़रूर लग जाता है, क्योंकि इस वक्त प्रोफेशनल्स बहुत हैं, जिनको हम कहते हैं ना गदागर, प्रोफेशनल्स बहुत हैं जो चारों तरफ हमारे मौजूद हैं। जो आप कहीं खाना खा रहे हैं बैठ के, तो दो चार लोग आकर खड़े हो जाएंगे, वो वेट कर रहे होते हैं कि कोई शख्स जैसे ही खाना शुरू करे हम फौरन उसके पास चले जाएं, क्योंकि ये खाना जब खाएगा और हम खड़े होंगे सवाल करेंगे तो ये ज़रूर कुछ ना कुछ देगा। तो वो इस चीज़ का फ़ायदा उठा रहे होते हैं, क्योंकि वो प्रोफेशनल है। आप उनको दे देंगे, वो दूसरी टेबल पर चले जाएंगे, वहाँ से उठेंगे तीसरी टेबल पर चले जाएंगे, ऐसे लोग खुद सामने आ जाते हैं। हाँ, असल में जो ज़रूरतमंद लोग हैं वो आपको ऐसी जगहों पर नहीं मिलेंगे, ज़रूरतमंद लोग आपको ऐसी जगहों पर नहीं मिलेंगे। वो कभी अगर आप गाड़ी में बैठे आके आपकी गाड़ी को नॉक नहीं करेंगे। दुनिया भर में तो इस बात को बहुत बुरा तसव्वुर किया जाता है कि कोई मांगने के लिए आए और गाड़ी को नॉक करना शुरू कर दे। लोग वहाँ पर इसको सिविलाइजेशन के इंतहाई अपोजिट खिलाफ तसव्वुर करते हैं। लेकिन हमारे यहाँ ऐसा है कि आप कहीं किसी से प्राइवेट बात कर रहे हैं, प्राइवेट मीटिंग कर रहे हैं आउटसाइड पर, आप जो है वो कहीं खाना खाने बैठे हैं, या आप कहीं पर भी अपनी फैमिली के साथ मौजूद हैं, कोई आएगा और वो ना जाने का नाम लेगा। बाज़ जगह ऐसा भी होता है कि आपको इतना ज़्यादा वो जो है इंसिस्ट आपसे करते हैं, तंग करते हैं कि आप कुछ दे दें, तो फिर वो उस पर भी राज़ी नहीं होते, वो फिर मांगते हैं और मांगते हैं। बाज़ लोग बदतमीज़ी करके भी चले जाते हैं। और ऐसा भी होता है कि एक चला जाता है फिर वो दूसरे को, तीसरे को, चौथे को भेजता है कि ये टारगेट है। हम इसी सोसाइटी में रहते हैं, लिहाजा हमें ये बात समझ लेनी चाहिए कि हमारा जो फ्री मोमेंट है, हमारी प्राइवेसी है, हमारा फैमिली के साथ मोमेंट है, हमारा खाना है, पीना है, उठना है, बैठना है आउटसाइड पर, उसे एक मखसूस तरह के लोगों ने जो है वो डिस्टर्ब कर रखा है। वो बज़ाहिर अपने आप को जो है वो जो जाहिर कर रहे होते हैं वो नहीं है। इन लोगों पर हम अपने वसाइल जो हैं या जो पैसा हम निकालना चाह रहे होते हैं खुदा की राह में, वो हम इन लोगों पर ज़ाय कर रहे हैं। आप देखिए आपके जो सिग्नल्स हैं, उन सिग्नल्स पर किस नौयत के लोग मौजूद हैं। किसी ने मुझसे कहा कि ये इस पेट्रोल पंप पे या इस रास्ते पर ये बूढ़ा जो है ये डेली 8 घंटे खड़ा रहता है। तो अब सोचिए कि वो ज़यीफ़ हुआ कि हम ज़यीफ़ हुए, हम 8 घंटे उस पोजीशन में स्टेचू बन के नहीं खड़े हो सकते, हम नहीं खड़े हो सकते। तो प्रोफेशनलिज्म है, हम जानते हैं कि हमारे यहाँ जो है मुख्तलिफ़ सड़कें, सिग्नल्स, मुख्तलिफ़ जो ऐसे खाने पीने की जगह हैं, फूड स्ट्रीट्स हैं, वो ठेकों पर लोगों ने हासिल कर रखी हैं। हमें उनसे निकल कर सोसाइटी के उन लोगों की तरफ आना है जो हकीकतन ज़रूरतमंद हैं, जो किसी के सामने हाथ नहीं फैलाते। हाँ, वो ख्वाजा गरीब नवाज़ वेलफेयर ट्रस्ट जैसे इदारों को एप्लीकेशन ज़रूर दे देते हैं और कहते हैं आप आइए और आने के बाद ये देख लीजिए कि, यानी जिसको हम तफ्तीश इन्वेस्टिगेशन कहते हैं, कि ये कर लीजिए और देख लीजिए कि हमारे हालात वही हैं और हम हकीकतन जो है वो शरई फ़कीर जिसको कहा जाता है ना, शरीफ फ़कीर तो कोई भी हो सकता है, आजकल तो लोग जो हैं हादसात का शिकार होने के बाद हो गए, यानी जो ज़रूरतमंद हैं वो कहते हैं आकर आप इसको देख लीजिए। कभी भी ये लोग जो आपको सरे राह तंग कर रहे होते हैं, ये लोग कभी भी ये आपसे नहीं कहेंगे कि आइए और आके चेक कीजिए हम कहाँ रहते हैं, हम आपको बता दें, क्योंकि वो कहाँ रहते हैं वो किसी को नहीं बताएंगे, उनके कहीं रहने का एक ठिकाना नहीं होता, उनकी पूरी फैमिली सड़क पर भीख मांग रही होती है। क्या मुझे और आपको ये अच्छा लगता है कि रात के किसी भी पहर ख़वातीन आएँ और आप कहीं बैठे मर्द हज़रात खाना खा रहे हैं और आके खड़ी होकर भीख मांगने शुरू कर दें। हमें उन लोगों को इस सोसाइटी के मंजर से हटाना है और हमें उन लोगों को पैरों पे खड़ा करना है जो हकीकतन ज़रूरतमंद लोग हैं। इसलिए हम बार बार कहते हैं कि अपना जो सदका है, ज़कात है, खैरात है, ये सड़कों पर प्रोफेशनल्स को, ये बहरूपियों को ना दीजिए, इसको किसी इदारे को दीजिए और उस इदारे में जाकर कोशिश कीजिए कि किसी ऐसे इदारे को, ख्वाजा गरीब नवाज़ वेलफेयर ट्रस्ट जैसे इदारे को, जहां आपको ये यकीन हो कि ये इदारा एक तरीक़ेकार के मुताबिक जो है वो काम कर रहा है, बड़े पैमाने पे काम कर रहा है
और इस इदारे को आप जब अपनी डोनेशंस देते हैं तो वो सही लोगों तक पहुंच जाएंगी, क्योंकि हम ये कोशिश कर रहे हैं और करते हैं कि हम सोसाइटी में जो इस तरह के लोग हैं उनको पैरों पर भी खड़ा करें। सिर्फ ये नहीं कि उनको दो वक्त का खाना फराहम कर दिया जाए, यानी महीने भर का घर में राशन पहुंचा दिया जाए, उनको पैरों पे खड़ा करने के लिए, उनके लिए छोटा मोटा रोज़गार जो है वो मुहैया करने के लिए भी इकदाम किए जाते हैं। जब अच्छी सोच के साथ कोई एक शख्स और उस शख्स के साथ फिर मुख्तलिफ लोग शामिल होते चले, वो है ना कि मैं अकेला ही चला था जानिब मंजिल, मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। तो इस कारवां को उस रास्ते पर चलते हुए जो नेकी का रास्ता है, जिसमें जो शख्स आपको कमज़ोर नहीफ ज़हीफ मिलता है और ज़रूरतमंद मिलता है, आप उसको उसके पैरों पे खड़े होने की कोशिश करें। तो ऐसे लोगों को सोसाइटी में पैरों पे खड़ा करने के लिए हमें अपनी सोच और अमल में थोड़ा फ़र्क लाना पड़ेगा। जैसे कि मैंने अर्ज़ किया कि हमें अपने मंज़र से पहले तो उन लोगों को हटाना है कि जिन लोगों पर हम वो पैसा जो असल ज़रूरतमंद लोगों का है वो पैसा हम उन लोगों पर खर्च कर देते हैं, सर्व कर देते हैं या ज़ाय कर देते हैं। और हमें सोसाइटी के उन लोगों की तरफ जाना है, हमें अपना तरीक़ा कार तब्दील करना है और उस तरीक़ा कार को तब्दील करने के लिए मुस्तनद इदारों के साथ मिलकर काम करना है। हमारे पास बेशुमार दरख्वास्तें आती हैं ऐसी फैमिलीज़ की, ख़ासकर ख़वातीन की, कि जिनकी फैमिलीज़ में ये प्रॉब्लम्स मौजूद हैं, जिनके यहाँ कोई कमाने वाला मर्द नहीं है, है तो बिस्तर पर है, बेरोज़गारी है। बहुत सारे अल्फाज इस्तेमाल करने की ज़रूरत शायद नहीं है, क्योंकि हर शख्स वाकिफ़ है कि बड़े अच्छे अच्छे लोग जो हैं वो इस वक्त वो जो ख़ते गुरबत है उससे नीचे आ गए हैं। ये अफसोस की बात ज़रूर है, लेकिन मैं बार बार एक बात कहता हूँ कि होप जो है ना, वो जो उम्मीद पर दुनिया कायम है, उस उम्मीद को अल्लाह ताला से कभी ना तोड़िएगा। मुख्तलिफ खित्तों में, मुख्तलिफ वक्तों में ऐसे मामलात होते हैं, लेकिन वो जो बार बार मैं बात अर्ज़ करता हूँ वो क्या है कि ये ज़मीन रोज़ अनाज उगाती है, इस ज़मीन से रोज़ अनाज उगता है। आज तक ऐसा नहीं हुआ कि ज़मीनों ने अनाज उगाना छोड़ दिया हो, इस ज़मीन की तय में मौजूद ख़जाने जो हैं वो नापैद हो गए हों। ख़जाने मौजूद हैं, अल्लाह ताला की नेमतें मौजूद हैं, और ये पहले से बढ़कर अल्लाह ताला हमें इन नेमतों से नवाजता है। इस उम्मीद को कायम रखिए, और इस उम्मीद के मुताबिक मेरा आपका फ़र्ज़ ये है कि हम अपने पास मौजूद ख़जानों के भी तो मुँह खोलें ना। हम अगर पानी को रोक कर बैठ जाएंगे, हम पानी पर बंद बांध देंगे, तो आगे के लोगों को तो फिर प्यासा ही मरना है। तो हमें उन लोगों को प्यासा नहीं मानना है, हमें पानी पर बंद बांध के उसको रोकना नहीं है, बल्कि उसकी रवानी को कायम रखने में अपना किरदार अदा करना है, ताकि दुनिया और दुनिया का कारोबार चलता रहे। इसके लिए हमें और आपको पहले स्टेप में उन लोगों को जिनके लिए बाकायदा राशन कार्ड बनाए गए हैं ख्वाजा गरीब नवाज़ वेलफेयर ट्रस्ट के तहत, उन लोगों के लिए राशन का अहतमाम करना। आप एक फैमिली के लिए एक महीने के राशन का अहतमाम कीजिए, दो के लिए कीजिए, दस के लिए कीजिए, जितना आप कर सकते हैं आप कीजिए। ये बड़े सवाब का काम है, बहुत सवाब का काम है। घरों में बैठे हुए जो इज्जतदार लोग हैं ना, वो सवाल नहीं करते किसी से, वो अपने पड़ोसी को भी नहीं बताते कि आज हमारे घर में फाका है। हाँ, जहाँ वो समझ रहे होते हैं वहाँ वो एप्लीकेशन ज़रूर दे देते हैं, और बहुत सारी एप्लीकेशन हमारे पास आती हैं। बहुत सारे लोग हैं जो हमारे राशन पॉइंट से राशन लेकर जाते हैं। आपसे दरख्वास्त है कि ये टेलीथॉन उन्हीं लोगों के लिए की गई है, 7,000 रुपये की डोनेशन एक फैमिली के एक महीने के राशन के लिए है। आपसे दरख्वास्त है कि टेलीफोन नंबर्स आपके सामने मौजूद हैं, बैंक अकाउंट्स नंबर आपके सामने मौजूद हैं, बढ़ चढ़ कर हिस्सा लीजिए। नेकी का ये अमल है, नेकी के इस अमल में हम और आप मिलकर साथ चलेंगे तो हम सोसाइटी के मिजाज को तब्दील करेंगे, अपनी सोसाइटी से उन लोगों का खात्मा करेंगे जो गरीबों के हक़ पर डाका डालते हैं, और हम मसावात और अदल जो है जिसकी हम बड़ी बात करते हैं और बड़े दावे करते हैं, हम वो माहौल बनाएंगे सोसाइटी में जो मसावात और अदल का होगा, ताकि रिस्क हर शख्स तक पहुँचे, रिस्क हर शख्स तक पहुँचे। रिस्क का वादा अल्लाह का है, और हम कौन होते हैं किसी के रिस्क में रुकावट बनने वाले। हमें अल्लाह ने जो दिया है वो हम लोगों तक पहुँचाएँ,
और अपनी सोसाइटी में, अपनी ज़िंदगी में और अपनी आखरत में कोई मकाम हासिल करना है तो उसके लिए अभी से काम शुरू करें। 7,000 रुपये एक फैमिली के राशन के लिए है। नेकी के काम के लिए हम यहाँ पर बैठे हुए हैं, हम हमेशा हाजिर होते हैं, हमेशा हाजिर होते रहेंगे, आपको दावत देते हैं और हमें मालूम है आप हमें लब्बैक कहेंगे। मेरे साथ इस नेकी के सफ़र में जो मेरे मौजूदा मेहमान तशरीफ़ फरमाएँ, मैं उनका तारुफ़ आपसे करवा रहा हूँ, गुफ्तगू के सिलसिले को भी जारी करेंगे हम इंशाअल्लाह। मेरे साथ मेरे बाएँ जानिब तशरीफ़ फरमाएँ, नौजवान हैं, साहिब इल्म हैं, इन्होंने जो है वो दीन के इल्म को सीखा भी है, सिखा भी रहे हैं और मैं बड़ा खुश होता हूँ इनको देखकर, इनकी उम्र और फिर इनके इल्म को देखकर खुशी होती है कि कम उम्री में इन्होंने माशाल्लाह से मुफ्ती हैं और दीन के हवाले से बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू करते हैं। गुज़श्ता नशस्त में मेरे साथ तशरीफ़ फरमा थे तो हमने मुख्तलिफ़ मौजूआत पर बात की, हमने इकोनॉमिक्स पर बात की, हमने साइकोलॉजी पर बात की, मुख्तलिफ़ पहलुओं के हवाले से दीनी हवालों से बात की और बहुत खूबसूरत गुफ्तगू फरमाई थी। लोग पसंद करते हैं, इनको सुनते हैं, इस प्लेटफार्म से, इस स्क्रीन से दुनिया भर में ये अपनी गुफ्तगू लोगों तक पहुंचाते हैं और पसंद किए जाते हैं। हमारे साथ तशरीफ़ फरमाएँ मोहतरम मुफ्ती मोहम्मद साहब खान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं? माशाल्लाह खैरियत से, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरी शख्सियत जो हमारे साथ मौजूद हैं, हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जिन्होंने ज़िंदगी में सोशल वर्क किया है, थोड़ा बहुत किया है और हम दावे बड़े करते हैं, लेकिन ये वो शख्सियत हैं कि जिन्हें मैं जब से जानता हूँ, मेरे दोस्त अक्सर मजाक में कहते हैं कि मैं जो 50 सदी पहले का आदमी हूँ, तो अगर मैं 50 सदी पहले से भी इनको जानता हूँ तो यकीन कीजिए मैंने इनको खिदमत इंसानियत के जज्बे से सरचार होकर लोगों की खिदमत करते देखा है। इस मुल्क में, इस शहर में जिन लोगों को मैंने अपनी आँखों से तसलसल के साथ एक तवील अरसे से सिर्फ खिदमत इंसानी में मशगूल देखा, उनमें से ये एक शख्सियत हैं, जाने पहचाने सोशल वर्कर हैं और हमारे साथ गुज़श्ता प्रोग्रामों में भी तशरीफ़ फरमा रहे हैं, आज भी तशरीफ़ फरमाए हैं, मोहतरम नफीस अहमद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया शाहिद भाई, बहुत शुक्रिया, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो इस प्लेटफॉर्म से। क्यू टी वी और ख्वाजा गरीब नवाज ट्रस्ट जो है वो एक एतमाद का नाम है। माशाल्लाह, आपसे भी गुफ्तगू इंशाल्लाह करेंगे। पहले मैं मोहतरम मुफ्ती साद खान साहब से कुछ बातें जानना चाहूँगा। मुफ्ती साहब, हमारे यहाँ जैसे कि मैंने अपनी गुफ्तगू के आगाज़ में अर्ज़ किया, प्रोफेशनलिज्म जो है वो गदागरी जिसको हम कहते हैं वो बहुत ज़्यादा है। मेरा अभी एक एक्सपीरियंस हुआ, हमारे यहाँ लोग जो है ना वो असल में वो रूप धार के भी आते हैं जी। एक साहब बहुत सारी मालाएं डाल के, यकीन कीजिए आपसे ज़्यादा जो है तवाना एक शख्स आपकी एज का आकर खड़ा हो गया और वो अजीब अंदाज में लोगों को टोंट करके और वो कर रहा था, इंसिस्ट कर रहा था, तो उस पर किसी ने उसे ये कहा कि यार तुम इतने ताकतवर और जवान आदमी हो, तुम क्यों भीख मांग रहे हो? तो कहता है कि अगर मैं भीख नहीं मांगूंगा तो आपकी ये जो ज़कात खैरात है सदकाते की कहाँ जाएंगे? क्या ज़कात खैरात नहीं दोगे? बड़े धड़ल्ले से उसने कहा और फिर उसने तकरार की और बुरा भला कहता हुआ चला गया। ये एक मिजाज है, इस मिजाज को हम लोग फेस कर रहे हैं, तो दीन क्या कहता है, क्या करें लोगों का? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसे आपने गुफ्तगू का आगाज़ किया और आगाज़ में ही आपने हमारे माशरे की उस तरफ, उस एस्पेक्ट की तरफ निशानदेही कराई जो कि एक बड़ी तल्ख हकीकत है। और इंसानी रवैया ऐसा है कि इंसान से जो आकर मांगता है तो देने का भी दिल करता है और फिर एक इसमें बड़े लोग तसब्ज़ुब का शिकार है, पूछते रहते हैं कि हज़रत अब कोई दरवाज़े पर आ गया है, मांग भी रहा है और फिर वो अल्लाह मदीने की ज़ियारत कराए, फिर वालदा की दुआएँ, और फिर दुआएँ भी ऐसी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ले रहे हैं वालदा, तो इंसान के जज्बात के साथ, इंसान के सेंटीमेंट्स के साथ खेला जा रहा है। लेकिन इसके लिए उलमाए कराम फरमाते हैं कि जिस तरह किसी को बुराई में उसकी मदद करना, एक उसको बुराई के लिए मोटिवेट करना होता है, इसी तरह इन प्रोफेशनल बैगर्स को पैसे देकर इनको बुराई की तरफ मोटिवेट करते हैं। सही, इनमें बेचता नशा करते हैं सर। बिल्कुल है सही, जब हम इनको, ये एक बुरा काम है हम सब समझते हैं, लेकिन आप बुरे काम में उनको पैसा देकर उनकी मदद कर रहे हैं तो मतलब आप उनको बुराई की तरफ और मोटिवेट कर रहे हैं। अब हमारे लोग इसमें कहते हैं हजरत अब क्या करें, अब कोई आ रहा है मांग रहा है, कोई सवाल ही है, सवाल ही है, सवाल ही है। ये हमारे यहाँ कॉन्सेप्ट बहुत गलत है।
क्यों गलत है? जैसे हम ना सदका और खैरात और सदके के मामले में बहुत लागर हो जाते हैं, इस चीज़ को ऐसे नहीं समझते, हालांकि ज़कात सदका सबसे बेहतरीन ही, आप ख़ुद तलाश करें, जाएं देखें, जिस तरह जिम्मेदारी है ना हर चीज़, मैं हमेशा कहता हूँ कि नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात की तो फिर भी एक मामला है, ज़कात का मामला ऐसा है कि आपके पास कितना पैसा, ये सिर्फ आप जानते हैं और कोई नहीं जानता, आप उसका खुद हिसाब करते हैं तो नापते हैं, तोलते हैं अल्लाह के सामने एक ईमान और तकवे के साथ, आप खुद हिसाब करके उसका एक क्वांटिटी निकालते हैं, ये सिर्फ आप और आपका रब जानता है, सही, तीसरा इंसान कोई नहीं जानता, नहीं जानता। फिर जब आप वो पैसा निकालते हैं, उस पैसे को फिर आप उसी तरह बेहतरीन तरीके से यूज़ करें, खुद निकलें, देखें कौन ज़रूरतमंद है, ताकि उस माल की बेस्ट उसको आप उसका रिटर्न हासिल कर सके। जिस तरह सदके की एक खूबसूरत आपको रिवॉर्ड मिलेगा, इसमें भी सबसे खूबसूरत रिवॉर्ड ये मिलेगा कि उसको साहिब जो नीड है जिसको, उसको पहुंच जाए। सही अगर तो फिर उसका एक ज़कात के मसारिफ में है कि सही खर्च हो जाए, बिल्कुल सही तरीके से, सही इसीलिए आपका फ़र्ज़ है, बिल्कुल फ़र्ज है। जिस तरह बाकी और जिस तरह नेकी है ना, नेकी में हमेशा लोगों कहता हूँ नेकी शुरू होती है सराउंडिंग से, ऐसे बढ़ती है, ऐसे गुलदारा है नेकी का, बढ़ता रहता है। और सबसे पहले आप अपने करीब में तलाश करें। अच्छा, मैं मुफ्ती साहब अर्ज़ करूँ कि करीब से भी मुराद ये नहीं है कि जो ज़रूरतमंद है उसी को दें। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो फरमाया है कि सालन में शोरबा बढ़ा लो और पड़ोसी को पहुँचा दो, ताकि अच्छा ज़रूरी नहीं है कि पड़ोसी परेशान है, हो सकता है परेशान हो, सुभान, हो सकता है परेशान हो। मैं वक्फे पे जाना चाह रहा हूँ आपकी इजाज़त से, नफीस अहमद खान साहब फिर आते हैं तो इंशाल्लाह गुफ्तगू के सिलसिले को दराज करेंगे। नाज़रीन कराम, आज आपको हमारे साथ शामिल होकर गरीब फैमिलीज़ के लिए राशन का अहतमाम करना है, ये आपका हमारा काम है, हमारा फ़र्ज़ है, और हम यहाँ बैठे हैं इस उम्मीद के साथ कि आप और हम मिलकर बहुत सारे लोगों को इस इत्मीनान से ज़रूर नवाज देंगे कि उनके लिए महीने भर के राशन का अहतमाम हो। फैमिलीज़ की एप्लीकेशंस बहुत हैं, राशन कार्ड्स बनाना शुरू किए ख्वाजा गरीब नवाज़ वेलफेयर ट्रस्ट ने, 7,000 रुपये एक फैमिली के राशन की कुल कॉस्ट बनती है महीने भर के, ये बहुत बड़ी रकम नहीं है, कितना राशन होता होगा सोच लीजिए, लेकिन वो मुतमईन हो जाते हैं। अपने और मेरे इत्मीनान के लिए भी आगे बढ़कर आइए, एक वक्फ़ा है, हाजिर होते हैं। नाज़रीन कराम, ख्वाजा गरीब नवाज़ वेलफेयर ट्रस्ट के तहत आज की ये टेलीथॉन, आज का ये प्रोग्राम, आज की नशरियात, और मेरे साथ तशरीफ़ फरमा मोहतरम मुफ्ती मोहम्मद साद खान साहब, मेरे साथ तशरीफ़ फरमा मोहतरम नफीस अहमद खान साहब, और आज हम बात कर रहे हैं, दरख्वास्त कर रहे हैं, गुजारिश कर रहे हैं आपसे 7,000 रुपये की राशन पैकेज की बात। और राशन क्या है कि वो तमाम फैमिलीज़ के जो ज़रूरतमंद हैं, आज की हालात की वजह से गुरबत का शिकार हैं, उन फैमिलीज़ के लिए राशन का इंतज़ाम करना है। राशन का इंतज़ाम करने के लिए आप और हम अगर आगे बढ़ कर आएँ, एक फैमिली के लिए 7,000 रुपये डोनेशन दें, और कोशिश ये करें कि देखें, ये सहारा बहुत ज़रूरी होता है फैमिलीज़ के लिए कि जब आप राशन का अहतमाम कर देते हैं, खाने पीने का अहतमाम हो जाता है, तो फिर ज़हनी तौर पर कोई शख्स अगर घर में भी मौजूद है ना, और वो कोई काम करना चाहता है लेकिन घर में बच्चे भूखे बैठे हुए हैं, तो वो कोई काम नहीं कर सकता। बच्चे अगर स्कूल जाना चाहते हैं, स्कूल में उनकी तालीम भी फ्री है, तो भी अगर वो भूखे हैं वो नहीं पढ़ सकते। बहुत सारी बात, कोई औरत घर में बैठ के काम भी करना चाहती है लेकिन पेट में खाने को कुछ नहीं है, तो नहीं हो सकता। आजकल आपको पता है कि जो बिल आते हैं कितने आते हैं, लोग किराए के घरों में रहते हैं, मैं बड़ा हैरान होता हूँ कि आजकल के हालात और मामलात ऐसे हैं कि फैमिलीज़ जो हैं वो लोग जो एक मखसूस पेमेंट ले रहे होते हैं, तनख्वाहें ले रहे होते हैं, उनको भी जब उनके मामलात पूछो तो समझ में ये आता है कि ये लोग भी खत्ते गुरबत से नीचे हैं। कोई शख्स कहता है कि जी 25,000 रुपये मेरी तनख्वाह है और 18,000 रुपये मैं घर का किराया देता हूँ, तो आप यकीन कीजिए दिल कट कर रह जाता है कि 18,000 रुपये घर का किराया देने के बाद फिर बचता क्या है, खाते पीते कहाँ से हो, बच्चों के कपड़े कहाँ से बनते हैं, कोई अल्लाह ना करे बीमार हो जाए तो क्या करते हो तुम, कहाँ से दवा लेकर आते हो, अगर किसी की शादी ब्याह कोई गम खुशी हो जाए तो क्या करते हो, ये सारी सोचें हैं। पढ़ाई उसके बाद है, बच्चों के कपड़े उसके बाद हैं, त्यौहार उसके बाद हैं, लेकिन लोग दस से सवाल दराज नहीं करते, किसी से मांगते नहीं हैं। अब मांगे भी तो लोग कहेंगे तुम तो जॉब करते हो ना, हाँ आप अगर
एहसास रखते हैं, एहसास दिल रखते हैं, तो आपको एहसास ज़रूर होगा कि मामलात इस वक्त बड़े ख़राब हैं। लिहाजा हम में से जिसके पास भी अल्लाह का दिया हुआ है उसको बहुत शुक्र अदा करना चाहिए और आगे बढ़कर लोगों की मदद करनी चाहिए। 7,000 रुपये एक फैमिली के लिए राशन का एहतमाम करने के लिए आपकी डोनेशन, आप एक फैमिली के लिए 7,000 रुपये राशन पैकेज के लिए डोनेट कीजिए, जितना आप कर सकते हैं उतना कीजिए। ये नेकी का काम है और हम नेकी के लिए ये सेज सजा कर बैठे हैं, आइए नेकी के अमल में शरीक हो जाइए। नफीस अहमद खान साहब, आप तो सोशल सेक्टर में बहुत अरसे से हैं, पिछले कुछ अरसे पहले के मामलात में, हालात में और आज के हालात में फ़र्क आपको नज़र आता है? पहले अगर किसी की 25,000 रुपये तनख्वाह हो तो मेरे ख्याल में ऐसा नहीं होता था, जो हालात मैंने नक्शा खींचा है तो ज़मीन आसमान का फ़र्क। तो आप क्या समझ रहे हैं, लोग किस तरह परेशान हैं, क्या है शाहिद? इस वक्त जो सूरत हाल है वो इंतहाई बदतरीन है। हम जो देख रहे हैं और जो वाक़ात आमने सामने आते हैं तो उससे अंदाज़ा हो रहा है कि सबसे ज़्यादा जो मिडिल क्लास कहलाता है वो इस वक्त मुश्किल में है, क्योंकि जो गरीब हैं वो तो भीख मांग लेते हैं, जो निचले दर्जे के हैं वो कहीं से अड़ोस पड़ोस से भी मांग लेते हैं, लेकिन जो सफ़ेद पोश है उसके लिए जीना बहुत मुश्किल हो गया है। किसी की पेंशन आ रही है, बरए नाम पेंशन भी 3-3 महीने 2-2 महीने तक नहीं आती, ऐसा सिस्टम गवर्नमेंट ने किया हुआ है सरकारी तौर पर या गैर सरकारी तौर पर, जो भी है, किसी को हम इल्ज़ाम नहीं देते, लेकिन जो शवाहिद आते हैं उससे अंदाज़ा होता है कि लोग बहुत परेशान हैं और उनका गुज़र बसर बकौल आपके दो वक्त का खाना उनके लिए मुश्किल हो गया है। कपड़े और शादी ब्याह तो बात की बात है, सबसे मुश्किल काम इस वक्त पेट भरना है। जो आपने जो सिलसिला ये ख्वाजा गरीब नवाज़ ने किया है राशन का, मैं समझता हूँ बहुत बड़ा काम है और आप लोग उन इलाकों में जाते हैं कि जहाँ कोई पहुँच नहीं सकता, वहाँ जाना चाहे वहाँ भी जाते, तो ये सबसे बड़ा काम है। हम कोशिश करते हैं कि अपने इर्द गिर्द में जहाँ तक मुमकिन हो सके वहाँ तक उनकी मदद कर सके, कि उसके आगे हमारे बस में नहीं। लेकिन इस तरह की जो तंजीमें हैं, चाहे वो सैलानी हो चाहे वो ख्वाजा गरीब नवाज़ हो, इनके पास वो रिसोर्सेज हैं, वो ज़राए हैं कि ये उन इलाकों में जाते हैं जहाँ कोई आम आदमी भी नहीं पहुँच पाता, तो उनके लिए इस तरह की खिदमत करना और उनकी मदद करना मैं समझता हूँ कि बहुत ज़रूरी है। ख्वाजा गरीब नवाज़ वेलफेयर ट्रस्ट के तहत हमें मिलकर काम करना, बिल्कुल काम करना, क्योंकि ये वो इदारा है जो इलाकाई तौर पर नहीं, यानी लोकली नहीं बल्कि आलमी सतह पर काम कर रहा है, इंटरनेशनल लेवल, इंटरनेशनल काम कर रहा है और हमारे रिसोर्सेज जो हैं इंटरनेशनली हैं, बिल्कुल मुल्क भर में हमारी जो है वो कहते हैं ना कि हमारी जड़ें हैं, हमारे लोग हैं, हमारे रजाकार हैं, बहुत अच्छी टीम, सैकड़ों रजाकारों को एक ही वक्त में रवाना कर दिया जाता है जहाँ कहीं हो। डोनेशंस बाद में आना शुरू होते हैं, काम पहले शुरू हो जाता है। अच्छा सर जी, मैं आपसे मोहतरम मुफ्ती साहब आपसे जानना चाहता हूँ कि ये जो पहले का दौर था और आज का दौर है, इसमें जो डिफरेंस पैदा हो रहा है, इस डिफरेंस को अगर सामने रखा जाए, यानी डिफरेंस से मुराद ये है कि हमें तालीम दी गई कि कोई सवाल करे तो उसको ऐसे ना लौटाओ, आज जो सवाल करने आता है वो हम जानते हैं कि ये आदमी जो है ये तो बैरूपिया है और ऐसा बहुत है। तो अब हमारा, आप गुफ्तगू भी फरमा रहे थे इस पर, अब हम दीन पर चलना भी चाहते हैं और हम बैरूपियों से बचना भी चाहते हैं और हम लोगों की मदद भी करना चाहते हैं जो ज़रूरतमंद हैं, तो दीन हमें क्या रास्ता दिखाता है? जी बिल्कुल, इस हवाले से हमारी गुफ्तगू चल भी रही थी और जिस तरह हमारे यहाँ एक मामला है, जैसे हम पिछला भी देखें और अभी भी देखें, दीन मैंने आपको कहा हमें इस बात की निशानदेही करता हुआ नज़र आता है कि हम किसी की बुराई में उसकी मदद ना करें। तो जैसे मैंने पहले भी कहा कि ज़कात सदक़े के मामले में हम हमेशा एक चीज़ जो नहीं देखते वो ये है, जिस तरह ज़कात निकालना भी फ़र्ज़ है, ये भी फ़र्ज़ है कि उसको ज़रूरतमंद तक पहुँचाया जाए। दीन ने हमें बता दिया कि इसको देनी है किसको नहीं देनी है, तो वो बाकायदा शरई फ़कीर हो, बाकायदा गरीब मिस्कीन, फिर उसके अंदर भी अल्लाह शरायत बताई कि फिर यतीम, फिर उसके अंदर आप, अब फिर उसमें भी तलाश करना है कि आपके रिलेटिव्स में कोई हो, फिर उसके अलावा आपने तलाश करना है, तो फिर आमिरीन रास्ता दिखा दिया, रास्ता बिल्कुल दिखा दिया। और फिर मैं सबसे खूबसूरत बात मैं उधर से एक ऐड करूंगा, आपने एक बड़ी खूबसूरत बात की, आपने कहा ज़कात सदका ये तो एक मामलात अलग है ना, हमें तो यहाँ तक का है कि तुम्हारे जो पड़ोसी हैं, जब आप खाना पकाओ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गोश्त जब पका रहे हो
तो उसमें शोरबा ज्यादा कर दो कि अगर तुम पड़ोसियों तक भी उसको पहुंचा सको, या फिर अगर पका रहे हो शोरबा ज्यादा नहीं कर सकते या कम है तो इस तरह पकाओ कि उसकी खुशबू तुम्हारे पड़ोसी तक पहुंच ना जाए। कहीं पड़ोसी के बच्चे जो दो उन्होंने 3 हफ्ते से या 2 हफ्ते से 1 हफ्ते से गोश्त नहीं खाया, कहीं अपने बाप से आज गोश्त तलब ना कर लें, तो ऐसा नहीं कि वो बाप उनको गोश्त दिला ना सके और उसके दिल में एक बात आ जाए। मुझे एक बड़ी एक खूबसूरत बात याद आई, एक डॉक्टर साहब है जी। वो लिखते हैं अपनी किताब में कि टुडे आई हैव डिसाइडेड टू इन्वेस्टिगेट, आज मैंने सोचा है कि मैं कुछ इन्वेस्टिगेशन करूं। किस चीज़ की इन्वेस्टिगेशन करूं? अबाउट द रिलीजन्स, अब मजहब के बारे में, फिर मैं एक मजहब को चुनूंगा। तो उन्होंने कहा सबसे पहले मैंने जब इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट की, आई स्टार्ट विद द इस्लाम, मैंने इस्लाम के साथ शुरू किया। उन्होंने कहा मैंने एक ही हदीस पढ़ी, एक वाक्या पढ़ा, उस हदीस को पढ़ने के बाद आई एक्सेप्टेड इस्लाम और मैंने इस्लाम कबूल कर लिया। अब वो हदीस कौन सी है? फरमाते हैं कि एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी के अंदर तशरीफ़ फरमाए, एक शख्स आता है, अर्ज़ गुजार होता है, या रसूलल्लाह मेरा बेटा कुछ दिनों से गायब है और उसकी माँ बहुत परेशान है, रो रही है, मेरा बेटा मिल नहीं रहा, मैं भी बड़ा परेशान हूँ, आप दुआ फरमा दें। इतने में इसी इस्नाम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथ बुलंद करते हैं ताकि इसके लिए दुआ करें। एक जगह से एक सहाबी खड़े होते हैं, फरमाते हैं या रसूलल्लाह, अर्ज़ करूँ? फरमाया हाँ, नाम अर्ज़ करो। फरमाया या रसूलल्लाह मैंने इसके बच्चे को फलां मैदान में बच्चों के साथ खेलते हुए देखा। अब वो बाप जैसे ही सुनता है मेरा बच्चा फलां मैदान में खेल रहा है बच्चों के साथ, अब वो बच्चों के साथ, अब वो उसके इतने दिन से बच्चा गुमशुदा, मोहब्बत उसके दिल में उठी, वो दौड़ता हुआ मैदान की तरफ जा रहा होता है। रसूलुल्लाह सहाबा को फरमाते हैं कि इसको पकड़ो और मेरे पास लेकर आओ। सारे सहाबा उठते हैं, उनको पकड़ते हैं, फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाज़िरी दो। जब वो आते हैं रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि तुम इतनी जल्दी में क्यों गए? फरमाया रसूलुल्लाह मेरा बेटा है, मोहब्बत है, माँ परेशान है, इतने दिनों से मैंने देखा नहीं है, जज्बात हैं। फरमाया अच्छा तुम जा सकते हो लेकिन मैदान में जाके उसको बेटा नहीं पुकारो, बेटा ना पुकारो। अब वो सहाबी फरमाते हैं या रसूलुल्लाह मेरा बेटा है, सब जानते हैं, अब मैं जाकर बेटा भी ना कहूँ? अब क्या खूबसूरत दीन है जो इतना दिल रखने का लिहाज करते हैं। मेरे रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि तुम जब जाकर उसको बेटा कहोगे, तुम इतने दिन से उससे अलग हो, तुम्हारे बेटे के मोहब्बत का इजहार होगा उस बच्चे आवाज़ में, कहीं ऐसा ना हो वहाँ कोई यतीम बच्चे हों, वो ये सुनकर ये एहसास कर लें कि आज काश मेरा बाप होता, मुझे बेटा कह के पुकार रहा होता, कहीं उस छोटे बच्चे के दिल में ये एहसास ना आ जाए। तो मोहम्मद इस चीज़ को पसंद नहीं करता। आज हम इस माशरे को देखें, जहेज़ का सामान बहुत ज़्यादा कल्चर है, बाकायदा सजाया जाता है, दिखाया जाता है सबको, आओ दिखाओ, बाकायदा अपने माल की नुमाइश की जाती है। वो बच्चियाँ जिनका बाप मजदूर है, सुबह सुबह हाथ, मैंने ऐसे भी लोग देखे हाथ कांप रहे होते हैं, एक वो मजदूर खाने पे बैठे होते हैं कि कोई हमें ले जाए, लेकिन कोई लेके नहीं जाता कि उम्र ज़्यादा है, वो कहते हैं मैं 10-20 रुपए कम ले लूँगा लेकिन मुझे ले जाओ। जहेज की आपने हवाले से फरमाया, मैं तो बस अर्ज़ करना चाह रहा हूँ हमारी सोसाइटी में हर एक को इस बात का ख्याल करना चाहिए। हम जब निकाह हो रहा होता है जी बिल्कुल, इस सोच के साथ, यकीन कीजिए इस सोच के साथ कि यार कुछ कम पैसे हो जाएंगे, कहते हैं यार शरई जो है, शरई बताएं, शरई जो है वो हम रखेंगे महर, महर। अच्छा शरई महर किससे? खातून जन्नत हजरत बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के निस्बत से। कभी किसी को ये कहते सुना कि जो शरई जहेज है बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के हवाले से वो भी होना चाहिए? कभी सुना नहीं कभी। तो हमारी सोसाइटी में शरई जहेज की तरफ जाइए, शरई महर की तरफ ना जाइए। हमारे साथ हमारे एक और बहुत ही खूबसूरत, मैं क्या कहूँ, मेरे छोटे भाई हैं और ये वो क्या कहते हैं, लेट आए हैं आज, और इनको लेट आने पर भी मैं इनसे इसलिए खुश हूँ कि जब ये नहीं आए थे आज, क्योंकि वक्त ऐसा है कि जुमे की नमाज़ के बाद यहाँ हम ने जहाँ नमाज़ पढ़ी करीब में वहाँ पहले हो गई, ये जहाँ से पढ़ के आए थोड़ा टाइम लगा, और इनकी गैर मौजूदगी में मैंने कोई 2 से 3 दफ़ा कहा, 3 दफ़ा कहने का मतलब तस्दीक हो जाती है कि बहुत अच्छा पढ़ते हैं ये, इसी नस्बत से दुनिया भर में लोग इनको सुनते भी हैं, पसंद भी करते हैं, नौजवान हैं और माशाल्लाह से इनका अंदाज बहुत खूबसूरत है। और मैं जो है पहले तो इनका नाम आपको बता दूं कि दानियाल शेख हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दानियाल? सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप स्कूल जाते थे लेट तो वहाँ तो सज़ा मिलती थी, लेकिन यहाँ आप आए हैं, लेट ज़रूर आए हैं, लेकिन हम आपसे प्रोग्राम में हमद से जो है वो इब्तिदा करा रहे हैं, तो दानियाल शेख से हम हमद सुनेंगे। हाजिर है तेरे दरबार
अल्लाह करम, अल्लाह करम, अल्लाह करम, अल्लाह करम देती है सदा ये चश्मे नम। अल्लाह करम, अल्लाह करम, अल्लाह करम, अल्लाह करम, हाजिर है तेरे दरबार ने हम। अल्लाह करम, अल्लाह करम, जिन लोगों पे है इनाम तेरा, उन लोगों में लिख दे नाम मेरा, महशर में मेरा रह जाए भरम। अल्लाह करम, अल्लाह करम, अल्लाह करम, अल्लाह करम, हैबत से हर एक गर्दन खम है, हर आँख नदामत से नम है, हर चेहरे पे है अशिकों से रकम। अल्लाह करम, अल्लाह करम, अल्लाह करम, अल्लाह करम, और मेरी आने वाली सब नस्ले तेरे दर राए तेरा घर देखें। मेरी आने वाली सब नस्ले तेरे दर घर देखें। असबाब हमको ऐसे बहम, अल्लाह करम, अल्लाह करम, हाजिर है तेरे दरबार में हम। अल्लाह करम, अल्लाह करम, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, माशाल्लाह, वाकई आप बहुत अच्छा पढ़ते हैं, वाकई बहुत अच्छा। फिर आप बड़े आदमी बन जाएंगे, हमारे तो फ़ोन भी नहीं उठाया करेंगे। अच्छा जी, नफीस अहमद खान साहब जी, हम जो है प्रोग्राम की इब्तिदा से जो बात कर रहे हैं वो ये है कि एक तरफ तो वो लोग हैं जो हमें सरे राह मिल जाते हैं, सही, और एक तरफ वो लोग हैं कि जो मुस्तनद इदारों से राबता करके फिर उनके ज़रिए जो है वो इमदाद हासिल करते हैं, सही। इदारों के, मुस्तनद इदारों के जो एक अरसे से काम कर रहे हैं, जैसे ख्वाजा गरीब नवाज वेलफेयर ट्रस्ट है, उनकी जो अहमियत है और उनके तहत काम करने की जो अहमियत है, सही, मैं चाहता हूँ उस पर बात हो। शायद ये हम
पाकिस्तान के लिए ख़ास तौर से हमारे जैसे मुल्क के लिए ये तंजीमें, ये इदारे वो काम कर रहे हैं जो हुकूमतों की ज़िम्मेदारी है, लेकिन अगर ये इदारे ना हो तो आप ये यकीन से मैं कह सकता हूँ कि फिर लोग भूखे भी मरें और प्यासे भी मरें। तो ये ख्वाजा गरीब नवाज़ ट्रस्ट जो है ये बहुत बड़ा इदारा है, वो गुज़िश्ता कई सालों से बेलोस खिदमत कर रहा है और जो लोग इन पे ट्रस्ट करते हैं वो आंखें बंद करके इनको अपनी ज़कात भी देते हैं, अपनी खैरात भी देते हैं और जो डोनेशन वो समझते हैं कि ये सही जगह पहुंचेगा। तो ये एक बहुत बड़ी मिसाल है इस मुल्क में, और भी बहुत सारे इदारे हैं, लेकिन जिस तरह ये दूर दराज इलाकों में जाते हैं मैं नहीं समझता कि कोई और तंजीम उन इलाकों में जाती हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें इस इदारे पर भी फ़ख्र है और जिस तरह ये काम कर रहे हैं हमें उन पर ट्रस्ट है, हमें एतमाद, ये बहुत बड़ा इनाम है। ये खुद भी तो ट्रस्ट है, अल्लाह बेशक ट्रस्ट है, इसीलिए एतमाद बढ़ गया लोगों का और लोग दूर दराज इलाकों से पाकिस्तान से बाहर जितने पाकिस्तानी हैं ये वो इस पर एतमाद करते हैं और वो दिल खोल कर अतियात देते हैं और वो सही जगह पहुँचता है, ये इस चीज़ की तो सनत है। माशा ये एक पॉजिटिव जो है ना वो थिंकिंग है कि हम और हमें ऐसा करना चाहिए। ये जो मुख्तलिफ जो कम्युनिटी बेस पर जो ऑर्गेनाइजेशंस बनती हैं ये उससे बड़ा दायरा है और उसका भी मतलब यही होता है, जो लोग बैठते हैं वो ये तय करते हैं कि यार हमारे पास जो कुछ भी है हम उसमें से कितना जो है वो मिलकर हम कितना उसमें शेयर डालेंगे, बाकी कितना शेयर डालेंगे और हम किस तरह से उन लोगों की हेल्प करें कि जो वाकई ज़रूरतमंद हैं। तो ये काम जो है ये हमें से हर एक को करना चाहिए कि हम बैठें सोचें और फिर उसके बाद अपना शेयर डालें। तो हम बैठे हैं, आप भी हमारे साथ हैं, शेयर डालिए ताकि हम मुआशरे के कमज़ोर तबके को ताकत दे सकें। हमारे साथ रहिए, हाजिर होते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद।